हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं कमाल का एक वीडियो। इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आपको अंडर 46,000 में एक गेमिंग पीसी बनाना है तो आप कौन से ऐसे पीसी कॉन्फ़िगरेशंस के ऑप्शंस है जिसके लिए आप जा सकते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम सभी डिवाइसेस का आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे, साथ ही में उसे प्रॉपरली असेंबल करके दिखाएंगे और जिस प्राइस पे हमने सभी डिवाइसेस लिए थे आपको उसका बिल भी ज़रूर दिखाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है बॉस। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे लिया हुआ है जेब्रॉनिक का एविड कैबिनेट। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो, हम इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये कैबिनेट बेहद ही अच्छा है गेमिंग के लिए, क्योंकि इसके जो फीचर है, जैसे कि इसमें आपको 4 फैंस मिलेंगे। 3 फैन आपको सामने की ओर मिलेंगे और 1 फ़ैन आपको बैक साइड में मिलेगा। तो दोस्तों, इसका कूलिंग जो है ये बहुत ही प्रॉपर है। तो हमने ये कैबिनेट हमारे गेमिंग पीसी के लिए सिलेक्ट किया है। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो, ये कैबिनेट दिखने में भी बिल्कुल ही रॉयल है। आप इसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। तो दोस्तों, ये कैबिनेट हमें 2400 का पड़ा था, तो आप इसे मार्केट में चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे लिया हुआ है गीगाबाइट का 450 मदरबोर्ड। तो दोस्तों, ये मदरबोर्ड गेमिंग के लिए बेहद ही अच्छा है। तो आप देख सकते हैं, हम इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये मदरबोर्ड हमें 8400 का मिला है। तो आप इसे मार्केट में देख सकते हो, आपको इसी प्राइस में ये मदरबोर्ड ज़रूर मिल जाएगा। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे जो प्रोसेसर यूज़ किया है वो है AMD का Ryzen 5 3400G। तो दोस्तों, इसका जो परफॉर्मेंस है वो हाई ग्राफिक गेम के लिए बेहद ही अच्छा है। तो आप इसे भी अपने कॉन्फ़िगरेशन में यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों, हमने जो ग्राफिक कार्ड यहाँ पे लिया हुआ है वो हमने लिया है NVIDIA का कलरफुल GeForce GTX 1650। तो दोस्तों, ये ग्राफिक कार्ड बेहद ही अच्छा है। आप इसे हाई ग्राफिक्स गेम के लिए यूज़ कर सकते हो। तो हम इसकी अब अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, आप देख सकते हो स्क्रीन पे। तो दोस्तों, ये ग्राफिक कार्ड हमें 12,000 का मिला है। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे 8 GB रैम यूज़ की है। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे क्रूशल की रैम यूज़ की है। तो ये रैम हमें 2250 की मिली है। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे EVM की SSD यूज़ की है, जो कि है 250 GB की। तो दोस्तों, SSD भी हमें 2250 रुपये की मिली है। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे जो कीबोर्ड और माउस यूज़ किया है, हमने वो किया है जेब्रॉनिक्स का जेब फाइटर नाम का कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो। तो दोस्तों, ये हमें अराउंड 1000 रुपीज़ का मिला है। तो चलिए दोस्तों, अब हम अपना पीसी का इंस्टॉलेशन कर लेते हैं और आपको अपना पीसी ऑन करके दिखाते हैं। No
intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still a smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. You are left behind, and I've lost everything. Forever living in the dark. I feel so alive. Still remembering what I want, but it ends with you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. तो दोस्तों हमारा पीसी रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये पूरा कॉन्फ़िगरेशन हमें 46,600 का पड़ा है। तो दोस्तों आप हमारा बिल यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे सभी रेट्स दिए गए हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही अपने गेमर फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों ये काफ़ी बजट कॉन्फ़िगरेशन है गेमिंग पीसी का, तो आप ज़रूर इसको ट्राई करें और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करके बताएं कि आपको ये कॉन्फ़िगरेशन कैसा लगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में,
तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।